हमारे काजू बादाम मखाने जिसको हम मिक्सी में पीस लेंगे, ये हमने पीस लिया है बारीक बारीक। उसके बाद में हम एक पतीले में रखेंगे दूध, इसमें हम 2 चम्मच तक की डाल लेंगे मिक्स पाउडर। फिर इसको हम ढंग से मिला देंगे। मिलाने के बाद में हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर को भी हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद में फिर हम इसको डालेंगे कप में। इसको हम रात में पियेंगे। आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।